माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ मेरे सभी दोस्त बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं भी एकदम ठीक हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही उपयोगी वीडियो बना लेकर आई हूँ। ये सीतोपलादी चूर्ण के ऊपर है, जो हमें खांसी में बहुत आराम दिलाता है। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो अगर आपको मेरा वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगता है देन प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड शेयर विद योर फैमिली एंड फ्रेंड्स। तो चलिए आज के प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं। देखिए, ये है सीतोपलादी चूर्ण। ये मैंने डाबर कंपनी का लिया है। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। बहुत सी कंपनी का आता है, जैसे बैद्यनाथ का आता है, पतंजलि का आता है, बहुत सी आयुर्वेदिक कंपनी का आता है। जो आपको सूट करता है आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। फ्रेंड्स, देखिए, जैसे आजकल मौसम बदल रहा है, थोड़ा सर्दी का आगमन हो रहा है, सर्दी आ रही है, विंटर्स हम बिल्कुल पीक पर हैं, मतलब सॉरी आने वाली हैं। तो उससे क्या है कि मौसम बदलने की वजह से आजकल बच्चों को खांसी जुकाम बहुत जल्दी पकड़ लेता है। दूसरा, जैसे एनसीआर में, दिल्ली में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है। मैं भी एनसीआर में रहती हूँ। बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हुआ हुआ है। वो पॉल्यूशन भी हमारे गले में और हमारी नाक को बड़ा इफ़ेक्ट करता है। खांसी बहुत ज़्यादा, गले में खराश बहुत ज़्यादा होती है, तो वो प्रॉब्लम भी है। ठीक है, उसके लिए सबसे पहले तो देखिए, आप लोग मास्क जरूर लगाइए पॉल्यूशन से बचने के लिए। दूसरा, अगर आपको खांसी की दिक्कत हो रही है या गले में खराश की दिक्कत हो रही है, तो उसके लिए मैं ये एक आपको सीतोपलादी चूर्ण के उपयोग बताऊँगी। ठीक है, सबसे पहले तो देखिए फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं कि इसके प्राइसिंग की। ये डाबर कंपनी का है और इसकी एमआरपी 130 रुपीज़ है। ठीक है और ये 60 ग्राम है। आपको ये किसी भी केमिस्ट शॉप से मिल जाएगा, किसी भी आयुर्वेदिक शॉप पे मिल जाएगा, इजीली अवेलेबल है। और सबसे बड़ी बात है, अगर आप इसे लेते हैं तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कोई आपको ये साइड इफ़ेक्ट नहीं देगा, कोई आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अब बात करते हैं कि ये किन चीज़ों से मिलकर बना है, इसका कॉम्पोजिशन क्या है। तो देखिए, इसमें मेन जो है दालचीनी, पीपली, मिश्री, वंशलोचन और छोटी इलायची, ऐसी सारी आयुर्वेदिक चीज़ें हैं जो आपको खांसी में बहुत लाभ पहुंचाती है। अगर आपको कफ वाली खांसी हो रही है तो भी ठीक है, या बच्चा है या बड़ा है, कोई भी है, सूखी खांसी है, तो उसके लिए भी ये बहुत अच्छा है। ठीक है, अब इन सब चीज़ों का आपको पता है कि हम वैसे भी खांसी होती है तो हम लोग घर पे भी यूज़ करते हैं, काढ़ा बना के लेते हैं, तो हमें खांसी में फ़र्क पड़ता है। तो ये उन सब चीज़ों का एक तरह से अर्क है, उन सब चीज़ों से मिलकर बना हुआ है। और देखिए, ये किस किस चीज़ में काम आता है। एक तो ये आपकी कफ को दूर करता है। कफ वाली खांसी है, सूखी खांसी है, तो भी उसमें बहुत ये आराम दिलाता है आपको। वात, पित्त, कफ, मतलब हर चीज़ में ये काम दिलाता है। अगर किसी की जैसे लंग्स कमज़ोर हैं, फेफड़े कमज़ोर हैं, जिसको सांस जल्दी चढ़ जाता है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, वो भी अगर इसे रेगुलर बेसिस पे लेते हैं तो उसमें भी ये काफ़ी आराम दिलाता है। उनको, फेफड़ों को आपके मजबूत करता है। कुछ लोग कहते हैं कि हमारे हाथ पैरों में जलन की समस्या रहती है, तो ये भी उसमें भी ये बहुत अच्छा काम दिलाता है। मतलब हाथ पैर की जलन में बहुत ज़्यादा आपको आराम पड़ता है अगर आप इसे लेते हैं तो। और अगर आपको भूख नहीं लगती है तो जिस बच्चे को भूख नहीं लग रही है तो उसको भी, मतलब बड़े में भी, अगर कोई बड़ा भी जिसको भूख कम लग रही है वो भी अगर ये चूर्ण लेता है तो ये भूख के लिए भी बहुत अच्छा चूर्ण है। या फिर जैसे हमें बहुत ज़्यादा जुकाम रहने की वजह से, खांसी रहने की वजह से मुंह का स्वाद चला जाता है, हमें खट्टा मीठा नहीं पता चल रहा या टेस्ट नहीं आ रहा, तो उसमें भी अगर आप ये चूर्ण लेते हैं तो उसमें भी ये काफ़ी आराम दिलाता है। बुखार है या आपको खांस खांस कर पसलियों में दर्द हो जाता है हमारी, तो उन सब चीज़ों को ये, अगर आप ये चूर्ण लेते हैं तो उन सब चीज़ों में आपको बहुत आराम, बहुत बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। ठीक है, तो ये एक तरह से आयुर्वेदिक बहुत फ़ायदेमंद चूर्ण है। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आपको इससे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो आप इसे इजीली ले सकते हैं और इसे लेना भी बहुत आसान है। इसे आपको क्या करना है कि इसकी 3 से 5 ग्राम मात्रा, अगर बच्चा है तो 2 से 3 ग्राम, बड़ा है तो 3 से 5 ग्राम मात्रा आपको शहद के साथ लेनी है। शहद के साथ आपको इसको मिक्स करना है, 1 चम्मच शहद के साथ, और उसको धीरे धीरे अपने फिंगर से, मतलब जैसे हम चाटते हैं तो आराम से उसको अच्छे से मुंह में चाट कर इसको आपने खाना है।
तो ये क्या है कि ये आपके गले में थोड़ा सा मतलब लग कर जाएगा और आपके गले में जो भी दिक्कत है उसको ये सब इंग्रेडिएंट्स दूर करते हैं। जो इसके बीच में मिले हुए हैं वो आप गले में लगने से आपकी जो गले में खराश है और जो खांसी से दर्द होता है और जो खांसी है उसमें बहुत जल्दी आराम पहुंचता है। ठीक है, अब देखिए डोज़ तो मैंने आपको बता दी कि इसकी 3 से 5 ग्राम आपको सुबह शाम आपको लेनी है। 2 बार आप ले सकते हैं, बच्चों को भी आप दे सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये एक बहुत ही अच्छा चूरन है। और अगर आप महंगे महंगे दवाइयाँ बाहर से लेते हैं, केमिकल वाली दवाइयाँ लेते हैं, उससे अच्छा ये है कि आप आयुर्वेदिक चीज़ों से ही ठीक कीजिए अपनी खांसी या जुकाम को। दूसरा ये ही आपको थोड़ा परहेज करना है। जब आप ये दवाई ले रहे हैं तो आपको थोड़ी तली भुनी चीज़ें नहीं खानी हैं और ठंडा पानी नहीं पीना है। कोशिश कीजिए आप थोड़ा निवाया पानी ही पीजिए। और जो भी आप खांसी में परहेज करते हैं वो सब परहेज आपको इसके साथ करने हैं। और इसका आपको बिना साइड इफ़ेक्ट के ये आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट देगा और जल्दी ही आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो बाकी और भी अगर आप इसके बारे में कुछ जानना चाहते हैं दोस्तों तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और देखिए फिर भी मैं यही कहूँगी कि देखिए मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, मैं सिर्फ अपने एक्सपीरियंस से जो मैं खुद यूज़ करती हूँ चीज़ें उसका एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर आपको थोड़ा सा भी ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको मेरी बातें अच्छी लगती हों, आपको मेरे टिप्स और मेरे रिव्यूज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड शेयर विद योर फैमिली एंड फ्रेंड्स। बाय।